यहाँ पे एक ही बॉल में ये आउट हो चुके हैं। कैसे? एक बॉल में कैसे? और इसके एक आवाज़ सुनाते हैं आपको जो कि बहुत अच्छा लगेगा। एक बार सुनाओ तो रवजवा प्लीज़। यार वो खतरनाक बकरी वाला आवाज़ निकलता है ये। राहुल एक बार करना। अच्छा से इधर यार, इधर देख के। और वहाँ पे मोटिवेशन के बैठे हुए हैं, देखने में लग रहा है कि कुछ काम कर रहे हैं अपना।